बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आप सब कैसे, उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। आज मैं आप लोग के लिए लेके आई हुई मिनटों में बनने वाली अचारी आलू की कतलियों की रेसिपी। जब समझ में कुछ ना आए तो ये बना लें, यकीन जाने इतनी मज़ेदार बनती है ना कि घर में बच्चे बड़े सब खुश होकर खाते हैं, बल्कि पेट भर के खाते हैं, क्योंकि बनती बहुत मज़ेदार सी है। तो चलें फिर बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमेशा की तरह हम ले लेंगे ऑयल। अच्छा, ऑयल शामिल करेंगे। और सबसे बड़ी बात तो ये है इसमें कि मसाले भी बहुत सिंपल जाते हैं, घर में ही किचन में पड़े मौजूद मसालों से बनाएंगे। अब इसमें हमने लिए है राई, कलौंजी, मेथी दाना और ज़ीरा, 4 चीज़ें, ठीक है। तो मैं अभी 4 बड़े आलू की कतली बना रही हूँ, तो मैंने उस हिसाब से लिए। तो आधे खाने के चमचे से भी कम है ये चारों चीज़ें, और चारों चीज़ें बराबर ली मैंने, ठीक है। तो इसको ऑयल में हमने अच्छा सा कर लिया पहले थोड़ी देर। फिर उसके बाद मैंने एक मीडियम साइज़ की प्याज लिए, वो भी इसमें शामिल कर दिया। अच्छा, प्याज को हमने ज़्यादा गोल्डन ब्राउन नहीं करना, वरना आलू की कतलियों का कलर हमारा अच्छा सा नहीं आएगा, जो खाने में तो क्या दिखने में भी अच्छी नहीं लगेंगी, ठीक है। बस थोड़ी देर इसको हम पकाएंगे ताकि ट्रांसपेरेंट सी हो जाए बस, और इसका कच्चापन ख़त्म हो जाए। तो ये देखें, बस प्याज हमारी हो गई है, और 4 चीज़ें जो इसमें मैंने डाली थी वो भी अच्छी सी, इसकी खुशबू सी जो है ना, बहुत ही ज़बरदस्त सी खुशबू आ रही है। तो बस अब प्याज हमारी हो गई। अब इसमें शामिल कर देंगे हम आलू। अच्छा, आलू मैंने लिए थे 4 बड़े साइज़ के आलू, और जिनको मैंने इस तरह गोल गोल कट कर लिया था, ठीक है। तो बस सारे आलू हम इसमें शामिल कर देंगे। और सुबह नाश्ते में तो पराठों के साथ इतनी मज़े की लगती है ना ये आलू की कतलियाँ, चारी आलू की कतलियाँ बहुत मज़े की लगती हैं। जब आप इस रेसिपी से एक बार बना के खाएंगे ना, यकीन जाने आप खुद इसको दोबारा बनाने पे मजबूर हो जाएंगे, ये इतनी मज़ेदार बनती हैं। और सबसे बड़ी बात है, फटाफट झटपट से बन भी जाती हैं, ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता, ना मेहनत इसमें लगती है, और ना ही इसमें भर भर के मसाले जाते हैं। तो ये देखें, आलू हमने 4 बड़े साइज़ के हमने आलू लिए थे, कट करे थे, वो शामिल कर दिए। 3 मीडियम साइज़ के मैंने टमाटर लिए थे, उनको भी मैंने इस तरह गोल गोल कट करा था, वो भी मैंने इसमें शामिल कर दिए, क्योंकि इसमें टमाटर थोड़े से ज़्यादा जाते हैं, ठीक है। बस टमाटरों को डाल के आलूओं के साथ थोड़ी देर इसको मिला लेते हैं, ऊपर नीचे कर लेते हैं। फिर इसमें मसाले जाएंगे। मसाले जैसे कि शुरू में भी मैंने आपको बताया था, बहुत सिंपल मसाले हैं, बहुत ख़ास मसाले, कोई ख़ास मसाले नहीं है, बहुत ही बेसिक मसाले, वही मसाले सब जो किचन में मौजूद होते हैं, ठीक है। तो बस ये टमाटर हमने शामिल कर दिया आलूओं के बाद। अब इसमें मसाला हम शामिल करेंगे। तो सबसे पहले हम इसमें शामिल करेंगे कुटी हुई लाल मिर्च। अच्छा, मिर्च हमेशा मैं ये कहती हूँ, मिर्च और नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा कर लीजिएगा, ठीक है। तो मैंने इसमें तकरीबन 1 खाने का चमचा, क्योंकि हम थोड़ी चटपटी सी बना रहे हैं, तो मैंने 1 खाने का चमचा जो है इसमें कुटी हुई लाल मिर्च ली है। उसी के साथ ही आधे खाने का चमचा मैं इसमें शामिल करूँगी हल्दी पाउडर, ये चला गया। इसके बाद इसमें शामिल करूँगी नमक। नमक भी आधा खाने का चमचा मिलूँगी, आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा आपके यहाँ जैसा खाया जाता है वैसा इसमें शामिल करिएगा, ठीक है। तो कुटी हुई लाल मिर्च, हल्दी पाउडर और नमक, ये 3 मसाले बस इसमें हम शामिल करेंगे। बस इसमें डाल के बस अच्छा सा इसको पहले नमक शामिल कर देते हैं, फिर इसको मिलाएंगे, और मिला के जो है ना मीडियम लो आंच पे पकाएंगे। इसमें हमने पानी ऐड नहीं करना, क्योंकि टमाटर भी थोड़ा सा पानी रिलीज़ करेंगे और आलू अपने ही पानी में गलेंगे, इसमें हमने पानी शामिल बिल्कुल भी नहीं करना। बस सारी चीज़ों को डाल के अच्छा सा हमने मिला लिया। मिलाने के बाद बस इसको हम कवर करके पकाएंगे जब तक कि आलू हमारे अच्छे से गल नहीं जाते। जब आलू हमारे गल जाएंगे तो समझे आलू की कतलियाँ हमारी बन के तैयार है। देखिए कितनी सिंपल रेसिपी है, कोई इतनी चीज़ें भी इसमें नहीं गई, लेकिन बहुत मज़े की बनती है चारी आलू की कतलियाँ। खास करके सुबह नाश्ते में आप इसको पराठों के साथ खाएं, बहुत मज़े की लगती। तो बस ये सारी चीज़ें हमने डाल के अच्छा सा इसको मिक्स कर लिया। बस मिक्स करने के बाद बस इसको हम कवर करके मीडियम लो आंच पे पकाते हैं, जब तक कि आलू जो है ना हमारे अच्छे से गल नहीं जाते। वैसे तो आलू जो है ना बड़ी मासूम सी सब्ज़ी, बहुत जल्दी झटपट गल जाते, ज़्यादा टाइम नहीं लेते, ठीक है। कवर कर देते हैं इसको हम। तो चलिए चेक कर लेते हैं, 10 मिनट थोड़े इसको पकते हुए हो गया था, और जो है थोड़ा सा इसको हम हिला भी लेते हैं ताकि नीचे लग तो नहीं रहे, ऊपर नीचे कर लेते हैं। और आलू भी हम चेक कर लेते हैं कि आलू हमारे अच्छे से गले हैं या नहीं, ठीक है। बस अभी थोड़े से जो है ना आलू मुझे अभी ये थोड़े से कच्चे लग रहे हैं, तो इसको अब हमने क्या करना है, इसको हम थोड़ी देर और इसको कवर करके पकाते हैं। फिर उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए आलू अभी थोड़े कच्चे लग रहे हैं, अभी तकरीबन आधे गले आधे कच्चे हैं, ये थोड़े से हार्ड हो रहे हैं। तो बस इसको दोबारा कवर करते हैं, कवर करके दोबारा से पकाते हैं। फिर उसके बाद फिर मैं आपको बताऊंगी कि बस इस पर हमने हरा धनिया और मिर्ची डालना और सर्व करना है। तो ये देखें 10 मिनट पकने के बाद माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत ही मज़ेदार सी खुशबू आ रही है। खुशबू तो इतनी कमाल की आ रही है ना
कि बस 10 मिनट हमने इसको तकरीबन और पकाए और आलू जो है ना हमारे वो अच्छे से गल गए। बस अब हमने क्या करना है, ये देखिए मसाला देखिए कितना मज़ेदार सा तैयार हुआ है इसमें टमाटरों के साथ। ये देखिए टमाटर इसलिए हमने ज़्यादा डाले थे क्योंकि जो इसका मसाला है ना बहुत ही मज़ेदार सा तैयार होता है। हरा धनिया, हरी मिर्चें डालेंगे और चपाती के साथ, गरम गरम चपाती के साथ या पराठों के साथ इसको हम खाएंगे। बहुत ही मज़े की रेसिपी है, चटपटी चटखारेदार अचारी आलू की कतलियों की रेसिपी आज मैंने आप लोगों के साथ शेयर करी। बहुत सिंपल रेसिपी है, आप लोग ज़रूर ट्राई करिएगा, इंशाल्लाह ताला आप लोगों को पसंद आएगी। और इसी के साथ ही मेरे चैनल पे नए तो मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आज की अचारी आलू की कतलियों की रेसिपी आप लोगों को कैसी लगी। और रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक करना नहीं भूलिएगा। इतनी मज़ेदार ये आलू की कतलियाँ बन के तैयार होती हैं ना, यकीन जानेंगे हफ्ते में तो आप एक बार तो इसको ज़रूर बनाएंगे। और जब तक आप इसको बना के नहीं खाएंगे तो आपको पता कैसे चलेगा ये कितनी मज़ेदार बन के तैयार होती है। और मज़ेदार के साथ साथ सबसे बड़ी बात ये है कि मिनटों में बन के तैयार हुई है। और मसाले भी कोई इसमें इतने ख़ास मसाले नहीं गए, बहुत ही बेसिक मसालों के साथ हमने इसको बना के तैयार करा है। इंशाल्लाह ताला आप लोगों को पसंद आएगी। कल फिर हाजिर होंगी एक और रेसिपी के साथ, जब तक के रखिएगा अपना ख्याल। अल्लाह हाफिज़।